दिल्ली में एक भी मजदूरों को पैसा नहीं लगने देगा पप्पू यादव। हमें घर वापस करना होगा। देश के मजदूरों को घर भेजना होगा। अब भरोसा यदि पप्पू यादव पर है तो मैं आपको भरोसा देके जाता हूं कि किसी भी कीमत पर आपके टिकट की जिम्मेदारी पप्पू यादव की होगी। क्वारंटाइन करके हमें परेशान करना चाहती है। ये राजधानी से जाएंगे तो सीधा घर जाएंगे और मजदूर जाएगा तो 21 दिन क्वारंटाइन में जाएगा। विदेश से आने वाला और मार खाए भारत का मजदूर मजदूरों के लिए कानून समाप्त कर दिया गया। हम 200 रुपये आप लोग जो दिल्ली पुलिस बोले उसको पालन करना है। हम आपको वचन देते हैं दिल्ली में एक भी मजदूरों को पैसा नहीं लगने देगा पप्पू यादव। और जो पैसा कोटा में लगा 48 लाख रुपया हमने चेक जमा किया। तो ट्रेन का ही उसका पैसा हम लोगों ने संजय सिंह से कहा करके 12 लाख रुपया जमा करवाया। बिहार सरकार ने जमा नहीं किया। और मजदूरों का जो पैसा लगेगा वो जमा करेंगे। इसलिए आप चिंता छोड़ दीजिए। आप डिस्टेंस बना के रखिए, घर जाइए। ये क्या है? आपको बचा